फेफड़ों से खून आना एक किसी भी फेफड़े की बीमारी का गंभीर लक्षण हो सकता है। इसमें कई बार जैसे कोई नया इन्फेक्शन हो रहा हो फेफड़े में, या कोई टीबी का इन्फेक्शन हो रहा हो, या कई बार पुराना निमोनिया है वो बिगड़ जाता हो, या फेफड़े के अंदर कोई गांठ हो। कैंसर की गांठ भी हो सकती है और नॉर्मल गांठ भी हो सकती है, उसके कारण भी ब्लड आ सकता है। तो जब भी खांसी में या बलगम में ब्लड आए तो आप तुरंत से तुरंत डॉक्टर को दिखाएं, ताकि उस बीमारी की पहचान की जा सके। और अगर जल्दी पहचान होती है तो इलाज भी पूर्ण और कंप्लीट हो सकता है।